स्वीट पोटैटो को कभी कभी हम सुपर फूड भी बोलते हैं क्योंकि हर तरफ से फायदा करता है। सबसे पहले तो कैंसर को रोकने में स्वीट पोटैटो का काफी फायदा होता है। और ये अच्छी चीज है, मोटापा में भी ये फायदा करता है। मोटापा जो होती है इसमें आपको मालूम है कैलोरीज, और स्वीट पोटैटो एक ऐसा चीज है पेट को भर देता है। अगर इसके संग थोड़ा बहुत और सलाद वलाद खा लिए, फ्रूट्स खा लिया, तो स्वीट पोटैटो आपको वेट लॉस करने में मदद करेगा। स्वीट पोटैटो डायबिटीज वाले भी खा सकते हैं। न्यूट्रिशनल वैल्यू अगर बताऊं तो इसमें 100 ग्राम में 68 कैलोरीज होती है, कार्बोहाइड्रेट 20 ग्राम है करीब करीब, फैट इसमें करीब करीब है ही नहीं, 0.1 से भी कम। इसमें पोटेशियम बहुत अमाउंट में होता है, विटामिन सी बहुत परिमाण में होती है, विटामिन ए बहुत परिमाण में है, और इसीलिए इसके हेल्थ बेनिफिट्स बहुत हैं।